अगला पैनल जो है विच इज़ टॉकिंग अबाउट किक स्टार्टिंग जेंडर इक्वालिटी थ्रू स्पोर्ट्स फॉर डेवलपमेंट. अपने जैसे देश में इन अ कंट्री लाइक इंडिया व्हाट इज़ द प्रोस्पेक्ट्स दैट स्पोर्ट्स एक तरीके की जेंडर इक्वालिटी शुरू कर सकता है. आइए सुनते हैं हमारे पैनलिस्ट से. सो आई'd लाइक टू कॉल ऑन स्टेज सुहेल एफ टंडन, फाउंडर एंड डायरेक्टर ऑफ प्रो स्पोर्ट डेवलपमेंट, शायोना सेन, फाउंडर एंड डायरेक्टर ऑफ द पास कलेक्टिव, निहारिका बक्सला, चाइल्ड डेवलपमेंट ऑफिसर एट युवा इंडिया, एंड माला, सीनियर कोच एंड प्रोफेशनल फुटबॉलर फ्रॉम सीक्विन. प्लीज कम टू द स्टेज. आईड ऑल्सो लाइक टू मैंशन दैट वी हैड अनदर पैनलिस्ट ऑन द पैनल, सदम हंजबम, who was the founder of an organization called Ya All from Manipur, who they have the first transgender football team registered in India. Unfortunately, Sadam couldn't make it because his flights were delayed and he was a little unwell. But just wanted to mention because we're really missing him here. But yeah, handing over to you, Sohail. Okay. Thank you, Nida, for the introduction. And once again, congratulations to Sequin on 15 years. I think one thing that I would like to mention is Sequin has been one of the early movers in the sport for development space and has been an inspiration for many of us. And not just their work on the ground, I think they've given avenues to discuss what's been happening because a lot of us are busy in working on the ground but can't share our story, so they've given an avenue for that. So hats off to Laura and Sara for that, and congratulations once again to the entire team. So we've got an excellent panel of women to discuss this. I think it's the most awaited panel of the day because sports has been mentioned a few times, so hopefully we can do justice to our discussions. I just wanted to start by, you know, setting the context a little bit. Laura and I have spoken about this on many occasions before, but in the last 5 to 10 years, more and more girls, women have come to the fore in elite sport, in representing the country. But there is an irony when it comes to grassroots sports that doesn't translate. So girls and women are not given the same opportunities. In the Tokyo 2020 Olympics, out of the Indian contingent that went there, 44% were women, which is very different from what it would be 20 years back. However, when I looked at some statistics on participation of girls at the grassroots, and this is not a data session like the one before, I've just got a few statistics. First of all, it was very hard to find these statistics. There's not much information on our sports participation at the grassroots, and the gender disaggregated data is even less. But I did find some statistics. So 50% of schools in India do not have any kind of playground. 85% of children in schools do not have access to sports and physical education. Another study said that 30% of girls in India are insufficiently physically active, and boys are more likely to meet the guidelines for being physically active than girls. This obviously points to the fact that girls do not get the opportunities to participate in sport and play. And despite all these challenges, we have some wonderful work happening on the ground. So I'd like to start with Mala, actually. Mala, aapki humne video dekhi hai, dino, pure din videos chal rahi hain. To aapse thoda sunna chahenge ki aap अभी कोच हैं, कोच का काम कर रहे हैं, बहुत सालों से कर रहे हैं, और आप सबसे पहले एक प्रतिभागी थे सीक्विन के प्रोग्राम में, तो स्पोर्ट्स का कम्युनिटीज़ में आपने क्या इम्पैक्ट देखा, या आपके ऊपर जो इम्पैक्ट पड़ा उसके बारे में अगर थोड़ा आप बताएंगे? तो सबसे पहले तो मैं सीक्विन का और जितने मेरे सपोर्टर्स हैं उन सबका थैंक यू बोलना चाहूँगी कि मुझे इतनी अच्छी वंडरफुल अपॉर्चुनिटी दी, एंड स्पेशली सीक्विन जिसने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं आज आप सबके सामने बैठकर बात कर पा रही हूँ, वो भी इतने इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे. सो जैसा सर ने बोला कि स्पोर्ट्स हमारी लाइफ में क्या इम्पैक्ट छोड़ता है, बेसिकली आपने जो इससे पहले वीडियो देखा है उसमें ऑब्वियसली आपने मेरे बारे में काफ़ी कुछ अंदाज़ा लगाया होगा, वीडियो देख कर पता चला होगा. सो जब मैंने फुटबॉल स्टार्ट किया था उस टाइम पर मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मैं आप सबके सामने ऐसे बैठ कर
इस टॉपिक पे बात करूंगी, बट फुटबॉल ने मुझे वो कॉन्फिडेंस, वो अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की कि मैं अभी आप सबके सामने बैठी हूं और अपने जैसी कई सारी गर्ल्स के साथ में सेम काम कर रही हूं, ताकि जैसे मुझे अपॉर्चुनिटी सीक्विन के थ्रू मिली, शायद मैं भी उनके लिए किसी स्टेज पे कुछ हेल्प कर पाऊँ कि वो बच्चे भी आगे इम्प्रूव करें. थैंक यू. जैसे आपने जो सीक्विन के साथ काफ़ी साल आप प्रोग्राम का पार्ट रहे, आपकी कम्युनिटी में कुछ आपने चेंज देखा, उसके बारे में थोड़ा बताएंगे? जो फर्स्ट हमारा बैच था उसमें अराउंड 70 गर्ल्स थी जिन्होंने सीक्विन के थ्रू स्पोर्ट्स खेलना शुरू किया, और आज वो अलग अलग जगह पे सेम फील्ड में कंटिन्यू कर रही हैं. लाइक किसी ने अपना NGO स्टार्ट कर लिया, एनी आइज़ा खान, मे बी आप में से बहुत लोग जानते भी होंगे उन्हें, एंड आफरीन हो गई और अंजलि आज हमारे साथ यहाँ पर हैं. सो हम अलग अलग फील्ड में अलग अलग NGOs के साथ अभी वर्किंग हैं. मैं फुटबॉल दिल्ली के साथ वर्किंग हूँ. सो लाइक फुटबॉल, हम सभी ऐसे बैकग्राउंड से थे जहाँ पे फैमिली का सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं था, स्पेशली फुटबॉल और लड़कियों का गेम. वो थॉट ही अलग था कि आप शॉर्ट्स पहन के कैसे खेलोगे. आप बाहर जहाँ निकलने की परमिशन नहीं थी, वहाँ ग्राउंड पे जाकर खेलना वाली बहुत बड़ी बात थी. सो इवन मैं तो घर से झूठ बोलकर फुटबॉल खेलना शुरू किया था. फैक्ट तो ये है कि हाँ, मैं कंप्यूटर क्लासेस ज्वाइन करने के लिए जा रही हूँ. सो मेरे पेरेंट्स ने परमिशन दी कि ठीक है, आप जा सकते हो. देन उसके बाद मेरा जब सिलेक्शन हुआ, देन मैंने अपने पेरेंट्स को बताया कि यस, मैंने SSA ज्वाइन किया है, सीक्विन है जो फुटबॉल को लेकर लड़कियों के साथ काम करता है और मैं कंटिन्यू करना चाहती हूँ. बट उस टाइम पे भी पेरेंट्स का बस ये था, ठीक है कर रही है तो करने दो, क्या करना ही तो है, बाद में शादी हो जानी है. सो लेकिन 12th के बाद मेरे पेरेंट्स ने डिसाइड किया कि हाँ, 12th फिनिश होते ही वो मेरी शादी करा देंगे. बट उस टाइम पे हमारी कोच मीनू चौधरी, जिनको सारी चीज़ें बहुत हम ओपनली शेयर करते थे कि हाँ ऐसी चीज़ें हो रही हैं, हम कंटिन्यू करना चाहते हैं, तो उन्होंने बहुत सपोर्ट किया कि डोंट वरी, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि पेरेंट्स जो बोल रहे हैं वो करें, आप अपना एफर्ट करते रहो. अपॉर्चुनिटी जो आपको मिल रही है उसमें आप अपना 100% दो, खुद को प्रूव करो. सो आई थिंक वो बहुत बेस्ट पार्ट था मेरी लाइफ का, कि ज़रूरी नहीं है कि अपॉर्चुनिटी आपको मिले और आप उसको ग्रैब कर रहे हो, बट उससे पहले आपको खुद को प्रिपेयर होना पड़ेगा, अपने लिए खुद स्टैंड लेना पड़ेगा कि हाँ आप लाइक खुद को प्रूव कर सकते हो, देन पेरेंट्स आपके साथ सपोर्ट में खड़े होंगे. सो ये सबसे बेस्ट इम्पैक्ट जो है मेरी लाइफ से ही जुड़ा हुआ है. और थैंक यू सर. थैंक यू. निहारिका, आपसे वही प्रश्न है, तो आपके स्तर में आप झारखंड में काम करते हैं, वहाँ पे क्या प्रभाव पड़ा है स्पोर्ट्स का? आप भी फुटबॉल का इस्तेमाल करते हैं, तो वहाँ पे क्या प्रभाव पड़ा है, थोड़ा उसके बारे में? इस सवाल का जवाब मैं एक एग्जांपल के साथ दूंगी. सो जब हमने प्रोग्राम शुरू किया, इट वाज वेरी डिफ़िकल्ट. 45 लड़कियों को भी एक दिन में अलग अलग टीम्स में लेकर के आना, मुझे और मेरे कॉलिग्स को उनके घर में जा कर के 3-4 घंटे बैठना होता था, और हमें कोई कुछ भाव नहीं दे रहा होता था. हम ऐसे बैठे होते थे लाइक वी डोंट एग्जिस्ट, और हम कोशिश करते थे उनको समझाने का कि ये प्रोग्राम हम लड़कियों की भलाई के लिए कर रहे हैं, आगे हम उनके लिए एजुकेशन प्रोग्राम स्टार्ट करेंगे. कोशिश हम लोग करते रहे धीरे धीरे, क्योंकि लड़कियों के लिए वो इंटरेस्ट का था. जैसे माला शेयर कर रही थी कि फुटबॉल प्रोग्राम में आने के लिए उसे झूठ का सहारा लेना पड़ा, बहुत सारे हमारे प्रोग्राम के लड़कियों को भी सेम करना पड़ा. एंड दे स्टार्टेड टू कम, दे स्टार्टेड टू डेवलप अ टीम, और धीरे धीरे उन्होंने खेलना शुरू किया. लोकल टूर्नामेंट्स से शुरू हुआ. कम्युनिटी का बहुत ज़्यादा वहाँ पे विरोध हुआ, और सेम प्रॉब्लम जो बाकी फुटबॉल ऑर्गेनाइजेशंस फेस करते हैं, ग्राउंड में बियर बॉटल्स फोड़ना, ग्राउंड खोद देना, वो सारा कुछ होने लगा, और हमारे लिए एकदम से इम्पॉसिबल हो गया प्रोग्राम को रन करना, क्योंकि गवर्नमेंट से कोई सपोर्ट नहीं. फाइनेंशियली नया NGO कितना फाइट करेगा इस तरीके के प्रॉब्लम्स से. लेकिन लड़कियों का इतना ज़्यादा वहाँ पे इच्छा था वो खेलने का, कि वो बोलते थे हम 2 दिन फुटबॉल नहीं खेलेंगे, हम ग्राउंड साफ करेंगे, लेकिन हमारा फुटबॉल प्रोग्राम बंद नहीं होना चाहिए. और इस तरीके से फुटबॉल प्रोग्राम बढ़ता गया. आज हम लोग इस पोजीशन में आ गए हैं
कि पेरेंट्स हमारे पास आते हैं अपने बच्चों को एनरोल करने के लिए और उनको हमारे लिए वेट करना पड़ता है। और फनी की क्योंकि लोग आजकल सोशल मीडिया और इंटरनेट की वजह से अवेयर हो गए हैं, दे थ्रेट कि अगर आप प्रोग्राम में नहीं लेंगे बच्चों को तो हमारे पास अधिकार है कि हम आपके अगेंस्ट कंप्लेन कर सकते हैं। सो हमें उन्हें समझाना पड़ता है कि हम रिसोर्सेज के साथ कितने लिमिटेड हैं। बट ये जर्नी जो शिफ्ट हुआ हमारा कि हम वेट कर रहे हैं इससे, वो अब हमारे लिए वेट कर रहे हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हुई जिसमें हम लोगों ने भी अपने वर्ल्ड कल्चर को बहुत चेंज किया। शुरू में हम बिल्कुल भी बिलीव नहीं करते थे कि लड़के भी हमारे प्रोग्राम का पार्ट होंगे, बट जैसे ही हमने 20% बॉयज़ इंक्लूड किया अपने प्रोग्राम में, बहुत कुछ ईजी हो गया। लाइक ग्राउंड जिसके लिए हमें इतना स्ट्रगल करना पड़ता था, दे यूज़ टू बी द कीपर ऑफ दोज ग्राउंड्स। तो इस तरीके का हमने बहुत चेंजेस देखा फुटबॉल के थ्रू अपने प्रोग्राम में। थैंक यू। शावना, वुड यू लाइक टू टेल अस अ बिट अबाउट हाउ फुटबॉल हैज इंपैक्टेड द कम्युनिटीज एंड द गर्ल्स यू वर्क विद? यस, मोस्ट डेफिनेटली। एंड आई थिंक फर्स्टली थैंक यू सीक्वेन, बिकॉज when we hear the different panels, now we're going into, I believe, the fourth panel, we start to see the connections and commonalities, health, space, access, you know? And then we start to think about, okay, what does that mean for elections or voting? What does that mean for access to a physical space for just a child to play? And one beautiful thing about Yuwa, about Sequin, is a lot of the work is still very much community-based. So there's direct access within the community. We're hearing so much about parents and parental support and how important this is for Gen Z, you know, Gen Alpha. And if I were just to connect some of these stories, we need more space to play. We need more space to play. Making these spaces safer, accessible, that's our role as organizations or organized bodies. And, you know, when we look at the journey of our organizations can exist and have routine work when the children and youth can consistently learn in these physical spaces. So, you know, in 2019, in one of our communities, in Shining Stars Football Club, we had to change our ground. There was an NGO school that had built a volleyball pit in the middle of the school ground when no one in the community plays volleyball, because there was CSR funding for that to happen. That pit is gone. It's no longer there. And that forced us to move into a pretty rugged open ground. And at that time, you know, some of our eldest girls were maybe ages 14, 15. So there would be mothers who may finish cooking lunch, and we're in this open ground. There's no shade. There's no toilet. We have to make sure coaches, players alike, we bring our water bottles. And the mothers would just come to informally safeguard and make sure if any of the men are creating problems, which we have many of, you know, that mothers can step up and allow for the children just to continue a 90-minute session. At one point, we had to say, you know, Akka, like, it's okay, you don't have to come. We need to build a routine where it's the face of children and coaches that safeguard that formal time to learn and play. Now we rewind forward to 2024, we're sitting here. The child of one of the mothers, for example, she's now 22. She's an AFF D-licensed football coach and independently leads mixed gender sessions at that very same ground. So sometimes for us, there's a dependency on these spaces, and it's so uncertain how long will these spaces last, what will be built on this land, what will be built on this property. But that's also the charm of our work, because of course the need is there, the belief is there, and
when we look at community-based intervention, the strength is we can mobilize a lot of diverse stakeholders to say, for example, preserve the way even just a five-a-side, you know, space this big, which is a luxury for us in terms of learning, can be preserved for football, for formal learning. Yeah. Thanks. We'll just stay with you. I think it's very interesting to hear this from the perspective of a story. And thank you, all three of you, for sharing your stories. I think also, so my next question will be, all of you have been part of football or used football and sport in general. Why is sport such a good medium? Why have you used sport? Because there are lots of other other things that, you know, organizations use and can be used. But why is sport so powerful, especially in terms of challenging gender norms? So just your reflection on that. So in earlier panels, we heard a lot about play, about pleasure, right? About joy. And the UN right to play is defined as anyone's right to rest, recreation, and leisure. And when we think about some of our work and the direct community work we do, the joy and the joy of children playing and coming home, that joy then trickles into the family, as we said, as an institution of decision making, and how that joy converts into you know, something deeper, where a girl develops a relationship with her team, with the sport, how this leads to certain exposure and excellence opportunities, and in certain hardships, financial hardships, socioeconomic hardships, when joy is at least a common thread in skilling or developing as a young person, that joy really does go a long way in terms of committing and, you know, seeing excellence through. So Mala, aapse bhi yahi sawal hai ki football jo aapne apna jo aap pe impact pada hai, aaj aap AIFF Delhi football ke sath kaam kar rahi hain, aap aur ladkiyon ko train kar rahi hain, lekin football ek aisa madhyam kyun raha jahan se aapne aap itni aage badhi hain, aur kya खेल एक ऐसा माध्यम है जो कि ज़्यादा पावरफुल है और माध्यमों से? अगर हम बात करते हैं फुटबॉल या किसी भी स्पोर्ट की, तो लाइक उसमें सबसे पहली चीज़ की स्पोर्ट ये चूज़ करके नहीं लेता कि वो लड़का है या लड़की है, उसे सिर्फ ये पता होता है कि हाँ ये प्लेयर है, और फील्ड पे जो परफॉर्म करेगा, जो बेटर परफॉर्म करेगा, उसको और बेटर अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी. सो मुझे ऐसा लगता है कि ग्राउंड पे जब आप खेलते हैं, और चाहे आप सिर्फ गर्ल्स के साथ खेल रहे हैं या बॉयज़ के साथ खेल रहे हैं, तो वहाँ पे आपका कॉन्फिडेंस लेवल है, आप कैसे अपने आप को रिप्रेजेंट करते हैं. फुटबॉल सिर्फ एक गेम नहीं है, आप अपने आप को कैसे वहाँ पे इम्प्रूव कर सकते हैं, कैसे आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, कैसे लोगों से बात कर रहे हैं, कैसे आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड हो रहा है, वो सारी चीज़ें मैंने फुटबॉल से सीखी हैं. और ये लाइक जेंडर इक्वालिटी, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि फुटबॉल पहले ऐसा लगता था कि सिर्फ लड़कों का गेम है, कि सिर्फ लड़के, बॉडी स्ट्रेंथ है, स्टैमिना है, और फिजिकल स्ट्रेंथ से बॉयज़ में है, तो सिर्फ वही खेल सकते हैं. बट ऐसा नहीं है, जो गर्ल्स हैं इतना एफर्ट करती हैं, इतना मेहनत करती हैं, अपने आप को उस काबिल बनाती हैं कि हाँ वो भी परफॉर्म कर सकती हैं. तो मुझे ऐसा लगता है कि फुटबॉल या कोई भी स्पोर्ट एक बहुत ही अच्छा ज़रिया है जेंडर गैप को कवर करने के लिए. थैंक यू सर. थैंक यू निहारिका. आप थोड़ा अगर बताएंगे कि युवा ने क्यों फुटबॉल चुना, वो भी झारखंड में, और जहाँ पे मेरे ख्याल से फुटबॉल है लेकिन लड़कियों के लिए बिल्कुल नहीं था, तो थोड़ा आप अगर इस पे. हाँ, झारखंड में फुटबॉल पहले से एग्जिस्ट करता था, और लड़कियों के लिए भी रूरल एरिया में, स्पेशली ट्राइबल एरियाज में था. जिस एरिया में हमने काम शुरू किया वहाँ पे नहीं था. और युवा का ये स्टार्ट हुआ क्योंकि लाइक शावना शेड, इट वाज जस्ट फॉर फन, प्लेजर, और एक सिस्टम हम क्रिएट करना चाहते थे लड़कियों के लिए, जहाँ पे वो आकर के घर के बाद
क्योंकि घर के बाहर अगर हम उनको जब भी देखते थे तो सर पे कुछ भारी लोड लेकर के ही वो इधर उधर हो रहे होते थे या फिर घर के अंदर होते थे। सो जब उनसे हमने बात किया और पूछा कि फ़न के लिए आप क्या करना चाहते हैं, एंड दे सेड कि वो फुटबॉल खेलना चाहते हैं। सो इट वॉज़ देयर चॉइस एट फर्स्ट। लेटर ऑन वी सॉ दैट थ्रू फुटबॉल मोर गर्ल्स स्टार्टेड कमिंग, और ये बहुत ही एक्सपेंसिव स्पोर्ट नहीं था हम लोगों के लिए उस टाइम पे, जस्ट एक बॉल चाहिए था और बहुत सारे लड़कियां खेल सकते थे। तो इस तरीके से वो शुरू हुआ, बट जब हमने देखा कि और भी लड़कियां साथ में आ रहे हैं, लड़के भी आते थे लेकिन वो रेगुलर नहीं होते थे क्योंकि उनके पास ऑप्शन होता था और भी चीज़ों में इंजॉय करने का जो लड़कियों के पास नहीं होता था। हमने देखा कि वो फुटबॉल के थ्रू और भी बहुत सारी चीज़ें सीख रहे थे, लीडरशिप स्किल्स सीख रहे थे, डिसिप्लिन्ड हो रहे थे, और हम क्वालिटी एजुकेशन में काम करना चाहते थे। तो हमें लगा कि एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है स्पोर्ट्स हमें लड़कियों को साथ में बुलाने का, और इस तरीके से हमने स्पोर्ट्स को अपने प्रोग्राम में कंटिन्यू किया। थोड़ा सा आपके साथ ही रहूँगा। सो you mentioned that you're using football as a tool for education for girls. How do you do that? Because I think that's a question I get, and I'm sure you get, you know, what's the correlation? To thoda uske bare mein, and especially from the you know, how can we use sport for gender norms? To ye aapne do bari baat kahi hai ki education se jod rahe hain, thoda sa agar batayenge ki kaise usko jod rahe hain? सो जब हम कोई भी स्पोर्ट्स, बट फॉर एग्जांपल मैं अगर फुटबॉल एज अ प्लेटफॉर्म यूज़ कर रही हूँ, तो बच्चे आ रहे हैं, लड़कियाँ आ रही हैं, और हमारा उनसे बहुत ही क्लोज़ इंटरेक्शन होता है और हमें पता चलता है कि उनकी ज़रूरतें क्या हैं। इसी फुटबॉल प्रोग्राम के थ्रू मुझे पता चला कि वो बच्चे जो पिछले 10 साल से हर दिन दिन के 8 घंटे स्कूल जा रहे हैं, वो सिंपल हिंदी भी नहीं पढ़ सकते हैं। उनके पास 10th का सर्टिफिकेट है, एक सिंपल लाइन हिंदी का जब मैंने क्लास में पढ़ने के लिए कहा, वो नहीं पढ़ सकते थे। उनको वर्ड बाय वर्ड भी पिक करना बहुत मुश्किल हो रहा था। ये बहुत डिफ़िकल्ट था देखना कि 10 साल ये स्टूडेंट स्कूल गई है और वो हिंदी भी नहीं सीख पाई है। और जब हमने उनसे रीज़न पूछा कि ऐसा क्या है, अभी तक तो आपको 10th का सर्टिफिकेट है, आपको पढ़ने आना चाहिए था, एंड वो बोले कि हमारे टीचर्स नहीं आते थे क्लास में, और जब भी आते थे तो हम 300-400 बच्चे होते थे एक क्लास में, और लड़कियां पीछे बैठती थी, लड़के आगे बैठते थे, तो हमें सुनाई भी नहीं देता था कि क्या हो रहा है। और ये पूरा टाइम ऐसे ही हुआ, और 10th में तो टीचर्स बुक दे देते थे तो वो हमें बस लिखना होता था, तो हम पास हो गए। ये बहुत इमोशनल सिचुएशन था हम लोगों के लिए कि इतना ज़्यादा हम इनके लिए स्पोर्ट्स में काम कर रहे हैं, बट इनका फ्यूचर क्या है इस एजुकेशन सिस्टम के साथ। सो स्कूल का आइडिया आया हमारे पास कि हमें एक ऐसा स्कूल खोलना चाहिए जहाँ पे इन बच्चों को हम एटलीस्ट कुछ लेवल तक ले जा सकें। और फिर हमने 2015 में स्कूल स्टार्ट किया 45 स्टूडेंट्स के साथ अगेन, और बहुत डिफ़िकल्ट था वो 45 स्टूडेंट कलेक्ट करना क्योंकि फिज़िकली कोई बिल्डिंग भी नहीं था हमारे पास स्कूल जैसा दिखने वाला, और ना ही उस तरीके के जो फेमस है कि टीचर्स जो होने चाहिए वो बीएड क्वालिफाइड ही होने चाहिए, वैसे टीचर्स थे। पर फिर भी हमने शुरू किया। फर्स्ट ईयर ही हमने देखा उनका लेवल, जो एक लाइन नहीं पढ़ पाते थे वो ईज़िली फ्लुएंटली इंग्लिश में बात कर रहे हैं, इंग्लिश के बुक्स पढ़ रहे हैं, हिंदी में अच्छे से बुक्स पढ़ पा रहे हैं। तो इसी वजह से हमने देखा कि स्पोर्ट्स की वजह से वो डिसिप्लिन हुए, और एजुकेशन में उन्होंने वो सारे डिसिप्लिन अपना यूज़ किया, पूरे सारे एफर्ट्स यूज़ किए, और अनबिलीवेबली जो फर्स्ट हमारा बैच था स्कूल का, वो सक्सेसफुली 10 बच्चों का बैच था, सारे लोगों को फुल स्कॉलरशिप मिला, और इंडिया के अच्छे यूनिवर्सिटीज़ में, अब्रॉड के अच्छे यूनिवर्सिटीज़ में उन लोगों को एडमिशन मिला, और उन्होंने बहुत ही हाई स्टैंडर्ड सेट कर दिया बाकी बच्चों के लिए जो हमारे एजुकेशन प्रोग्राम में आ रहे थे। और वो स्टैंडर्ड इतना हाई गया है कि स्टूडेंट आर इन येल यूनिवर्सिटी, स्टूडेंट्स आर इन हार्वर्ड यूनिवर्सिटीज़। तो अगर
जब हम उन बच्चों से पूछते हैं कि क्योंकि ये मेरे लिए भी इम्पॉसिबल था सोचना भी कि येल एंड हार्वर्ड ये बच्चे जा पाएंगे, दे डिड इट. और जब हम उनसे पूछते हैं कि क्या हुआ था, लाइक कैसे इतना किक मिला, लाइक क्या किया, एंड द सिंपल आंसर इज़ फुटबॉल प्रैक्टिस दे दी. वहाँ पे इतना कुछ हम लोग सीखे हैं कि हम लोग कोई भी कॉलेज में जा सकते हैं. थैंक यू फॉर putting that so succinctly for the audience. I think we have a little bit more of time. माला, मैं आपके पास आना चाहूँगा. काफ़ी लोगों ने यहाँ बात करी, आपने भी बात करी, आप खुद ही कोच हैं, पर आपने बात करी कि आपको एक आपकी कोच थी, मैडम थी, उन्होंने बहुत इंस्पायर किया. तो एक मैं चीज़ जानना चाहता हूँ कि खेल में, फुटबॉल में विमेन कोचेस की क्या अहमियत है और हमको क्या करना चाहिए और विमेन को और गर्ल्स को एज कोचेस डेवलप करने के लिए. सो लाइक कोचेस, हर एक कोच का अपना स्टाइल होता है प्लेयर्स के साथ सेशन प्लान, या फिर कैसे आप ऑर्गेनाइज कर रहे हो, कैसे बच्चों के साथ आप बिहेव कर रहे हो. कोई स्ट्रिक्ट होता है, कोई जनरली लाइक बहुत फ्रेंडली होता है, और कई बार लाइक वो इन्वायरमेंट क्रिएट नहीं हो पाता कोचेज़ के साथ हमारा, कि हम क्या फील कर रहे हैं अपने बारे में, कि हम जाकर उनसे शेयर करें. तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि एज अ कोच सबसे पहले हमें वो इन्वायरमेंट क्रिएट करना पड़ेगा कि जो बच्चे जिस कम्युनिटी से आ रहे हैं उनका जो भी बैकग्राउंड है, वो बच्चे किस तकलीफ से निकल के वहाँ तक पहुँच रहे हैं. कई बार पेरेंट्स अलाउ नहीं करते, स्टडी का प्रेशर है, तो बच्चे फ्रेंडली होकर हमसे वो चीज़ें शेयर कर सके कि हाँ ये इशू है तो कैसे मैं इसको हैंडल करूँ, आप उसके लिए मुझे हेल्प करें. सो एंड कोचेस को मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि बच्चे को कैसे ग्रो करना है और उसका जो फ्रेंडली एनवायरनमेंट है उसको क्रिएट करें और उसको फील कराएं कि हाँ मैं सिर्फ तुम्हारा कोच नहीं, कि सिर्फ तुम यहाँ पे ये सीखने आ रहे हो कि मैं सिर्फ तुम्हें फुटबॉल सिखा रही हूँ, आपको एक इंटरनेशनल प्लेयर बनना है. उससे पहले आप खुद को कैसे डेवलप कर सकते हो, वो चीज हमें बच्चों में क्रिएट करना बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है. थैंक यू. थैंक यू. शावना, यू मेंशन्ड, यू टोल्ड अस अबाउट द स्टोरी वेयर द यंग वुमन हु वाज पार्ट ऑफ योर प्रोग्राम इज नाउ अ लाइसेंस्ड कोच. सो हाउ डज योर इंटरवेंशन एंड स्पोर्ट फॉर डेवलपमेंट इंटरवेंशन इन जनरल, हाउ डज इट लिंक टू द एस्पिरेशंस ऑफ गर्ल्स एंड हाउ डज इट लिंक टू a lot of people I speak to, you know, they're running sport for development programs, but there is that aspect of aspiration of young girls to play at a higher level, to play at elite level. So how do you sort of bridge that, and what has your experience been? I think role models like Mala, we need more women on pitch. There's an identity that girls and young women really own that goes beyond one's caste, one's gender, one's socioeconomic background. And the beauty of, I think, the programs we run with, are they're very long-term programs, right? To see impact through, there's this consistent cycle of learning, applying. And when we see results, when we look at merit-based exposure, accessing quality education that wasn't accessible earlier, but because of football, our girls are placing in excellent universities, colleges in Bangalore. So suddenly a girl is in a formal learning environment. She carries herself differently, her posture, her commitment to her game, to education. And when we have these role models, whether a coach or a senior player, and these role models are accessible in the community, there's nothing more powerful than that. And that's the thing in mixed gender programs as well. When the boys that we are working with now, they're going to be the ones safeguarding the ground in 10 years, 20 years, where if a girl walks to the ground and informally wants to play, that she has a safe space to do so. And that's absolutely beautiful. So not only is it girls influencing girls or young women influencing girls, but
generally what mixed gender programs means in terms of safeguarding spaces, being examples with one another. Yeah. Thank you. I think there's a lot more questions I have, but I think we'll leave it at that. And a couple of questions, if we can, we have. Yes, please. You know, thanks for that wonderful panel. You know, hum log jo is space mein kaam kar rahe hain, one of the challenges that we've always had is we know ki kitne level pe impact hota hai. But how do you capture it? How do you measure it? I think for many of us who've been working in this space for a while, that's really been the key challenge and focus in the last few years. Aur just share karna chahungi ki at Sequin, we measure on five fronts. पहला इम्प्रूव्ड एजुकेशन इट्स अ नो ब्रेनर कि जो बच्चियाँ खेलती हैं दे डोंट ड्रॉप आउट दे एक्चुअली डेमोंस्ट्रेट बेटर ग्रेड्स द सेकंड इज इम्प्रूव्ड हेल्थ अगेन नो ब्रेनर वी नो दैट दे आर स्ट्रॉन्गर ग्रेटर स्टैमिना एक्सेट्रा द थर्ड पीस दैट वी मेजर इज मोबिलिटी कि जो लड़कियाँ हमारे साथ जुड़ती हैं दे बिकम कॉन्फिडेंट टू एक्सेस पब्लिक स्पेसेस The fourth thing that we measure is decision making. कि लड़कियाँ they become confident कि वो अपनी बात रख पाएँ और negotiate कर पाएँ और the fifth thing that we measure is actually how many friends they are making. क्योंकि typically girls don't really make too many friends और हमारी जो football की लड़कियाँ हैं हम उनको पूछते हैं कि माला आपके कितने दोस्त हैं then she just is at a loss because she can't count because there's so many people she knows. So you know that's something and there are many more magar fir hum kitna measure kare to ye hamare panch cheeze hain jo mujhe lagta hai ki I wanted to share kyunki ye jo hamara previous panel tha on women's economic participation mujhe lagta hai ki ye jo outcomes agar hum meet karenge to wo jo challenge ki baat rakhi thi ki ladkiyan education mein hain magar they are not able to get the jobs but hamari football ki ladkiyon ko ye aisa problem nahi hai kyunki they all are actually going there and getting jobs not necessarily in football but in a range of things but they have those skill sets which are required for making them employable just want to share that yeah thanks Laura I think next time we should have a session on how do we capture the change and report on the change because that's another conversation that a lot of us have had small queries thank you a lot of inspiration and insights do cheezon mein aapki thoda opinion hoga to behtar hoga hum logon ke kaam ko bhi sudhar milega ek hai ki jo ladkiyan hain jo school mein hote hain ya kuch organized way mein hote hain unko leke kaam karna in compare to those who are dropouts or किसी तरह से मीटिंग को नहीं आ पाते हैं अदर प्रॉब्लम्स होते हैं उनको मोबिलाइज करने में थोड़ा तकलीफ होता है तो आप इनको कैसे मोबिलाइज करते हैं दूसरा है क्या अपॉर्चुनिटी है मेरिट गर्ल्स को लेके ये काम को आगे बढ़ाने के लिए हाउ डू यू सी दैट सर जो फर्स्ट क्वेरी है आपकी कि लाइक गर्ल्स ऑर्गेनाइज वे में होती हैं तो उनके साथ काम करना ईजी है बट जो अलग अलग जगह से आ रही हैं सो बेसिकली जैसा सीक्विन ने हमारे साथ काम किया है लाइक हम सब अलग अलग जगह से थे बट वन टू वन पर्सन इन्होंने ना सिर्फ हमें काउंसिल किया बल्कि हमारे पेरेंट्स के साथ वन टू वन बैठकर उनसे बात की कि हाँ जिस प्रोग्राम में वो हमें कनेक्ट करना चाहते हैं उसके बारे में पेरेंट्स को आप एक्सप्लेन करें बताएं कि हाँ गर्ल्स को कैसे बेनिफिट कर सकते हैं उनके फ्यूचर के लिए कैसे वो बेहतर है सो आई थिंक ये बेटर हो सकता है कि आप वन टू वन मिले पेरेंट्स से और उनसे बात करें आई विल ऐड जैसे माला ने शेयर किया उसके अलावा एज एन ऑर्गेनाइजेशन आपको बहुत स्ट्रॉन्ग होना होगा अपने मॉनिटरिंग एंड इवेलुएशन में कि आप किस तरीके का प्रोग्राम दे रहे हैं लड़कियों को क्योंकि अगर आप स्पोर्ट्स दे रहे हैं उनको तो दैट शुड बी फन उनको इंटरेस्ट होना चाहिए उसमें तो वहाँ पे आपको श्योर होना होगा कि आपके जो भी स्पोर्ट्स हैं वो फन है और लड़कियों के हिसाब से है तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा मेरा नाम उषा है और मैं राजस्थान से हूँ और राजस्थान में हम स्पोर्ट्स फॉर एम्पावरमेंट प्रोग्राम गर्ल्स के साथ रूरल एरियाज़ में चलाते हैं जो काफ़ी रिमोट में है
और कॉन्ग्रेचुलेशन तीनों ही साथियों ने, काफ़ी अच्छी स्टोरीज और वो सक्सेस सारी बताई। बस मैं, क्योंकि सक्सेस के पीछे बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं जो काफ़ी लंबे होते हैं, एक शॉर्ट समय में वो बताए नहीं जा सकते, तो मैं बस थोड़े से चैलेंजेस के बारे में आपसे सुनना चाहती हूँ। क्योंकि फैमिली का एक चैलेंजेस है कि उनके साथ लड़ना, लेकिन जिस ग्राउंड में हम आ रहे हैं उस ग्राउंड में जो लड़कों का स्पेसेस है या वो स्पेस भी वो छोड़ना नहीं चाहते हैं। और स्कूल में खिलाने की एक बात, लेकिन स्कूल के बाद जब लड़कियां खेलती हैं तो वही समय बॉयज़ का होता है, वही समय लड़कियों के खेलने का होता है। और अगर साथ में खेलें तो कम्युनिटी की अलग से एक आँख होती है कि क्यों लड़कों के साथ खेल रही है। तो इस तरह के जो भी चैलेंजेस है, मैं तीनों साथियों से सुनना चाहूँगी तो थोड़ा और मोटिवेशन और अच्छा लगेगा। करते हैं अगर उसके बारे में भी, और जो कोचेस हैं अभी तो आपके इंटरनल कोचेस हैं, पर आपने कहीं बाहर के कोचेस भी अगर हायर किए हैं तो उनके साथ कैसे मैनेज करते हैं, क्योंकि उनके साथ भी सेफ गार्डिंग का इशू आ सकता है या वैल्यूज़ का इशू आ सकता है। क्योंकि जो हम स्पोर्ट्स कर रहे हैं, कुछ वैल्यू बेस्ड स्पोर्ट कर रहे हैं, और वो जो है वो लगातार उनको खींचते हैं जीतने की तरफ। That's a good question. तो ये जो जीतने का प्रेशर है, मानसिक दबाव भी बच्चों पर आ रहा है। तो जब हम हेल्थ की बात कर रहे हैं तो ये जो मैंने देखा है टूर्नामेंट्स में काफ़ी मानसिक दबाव आ रहा है लड़कियों के ऊपर जीतने का, और कोचेस भी बनाते हैं पर अपने आप से भी आता है, तो ये वाले इश्यूज़ को कैसे टैकल कर रहे हैं? मेरा नाम सौरभ है, मैं कोलकाता से हूँ। रिसेंट टाइम्स में हमने देखा है कि सेक्सुअल हैरेसमेंट इन गर्ल्स स्पोर्ट्स बहुत सुर्खियों में था। तो जब आप बच्चों को खेला सिखा रहे हैं, फुटबॉल सिखा रहे हैं, तो क्या आप उनको इक्विप कर रहे हैं कि आगे जाके या फिर कोई भी स्टेज में लाइफ के अगर सेक्सुअल हैरेसमेंट हो तो किससे कैसे कोप किया जाए, किसको रिपोर्ट किया जाए? ये जो एक साइकोलॉजिकल बिल्डअप है स्पोर्ट्स के साथ, ये क्या आप कर रहे हैं, ये मेरा क्वेश्चन है। थैंक यू। ये बहुत हाई टाइम है, हम लोग सेफ गार्डिंग पे बहुत बहुत ज़्यादा सीरियस होकर के काम करने का है। मेरे पास्ट एक्सपीरियंस में मैंने जब सेफ गार्डिंग के बारे में अपने ऑर्गेनाइजेशन में बात करना शुरू किया, पॉलिसी वाज़ देयर, चाइल्ड प्रोटेक्शन पॉलिसी वाज़ देयर, स्टाफ वाज़ अवेयर, सम ऑफ द कोचेज़ वर अवेयर, लेकिन बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स अवेयर नहीं थे। एंड इन द सर्वे वी फाउंड आउट दैट पार्टिसिपेंट्स के फैमिली भी अवेयर नहीं हैं। तो ये एक बहुत बड़ा हम लोगों के लिए फाइंडिंग था, और इमीडिएटली हमने उसे रिमूव किया। पूरे कम्युनिटी में जितने भी पार्टिसिपेंट्स थे हमारे, उनके पेरेंट्स को हमने बहुत ही इंटेंस तरीके से वर्कशॉप्स के थ्रू, मीटिंग्स के थ्रू ये बताया कि हमारे पास सेफगार्डिंग पॉलिसी है और कैसे इसको हम टाइम टू टाइम एज रिक्वायरमेंट अपडेट करते रहते हैं, और कैसे इसमें एक कमिटी है जो इसके लिए काम करती है, और हमारा रिपोर्टिंग सिस्टम क्या है, आफ्टर रिपोर्टिंग सिस्टम प्रोसेस क्या है आगे जाने का। तो ये चीज़ जब हमने पेरेंट्स को बताया, और उसके बाद हमें जब उनका फीडबैक मिला तो वो कह रहे थे कि ये बात हम सुनना चाहते थे, क्योंकि हमें हमेशा डर होता था कि बच्चे जा रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं, लेकिन अगर उनके साथ कुछ होता है तो रिस्पॉन्सिबल कौन होगा, और आप लोगों के लिए हमारे पास इतना रिस्पेक्ट है कि ये सब क्वेश्चन पूछने का हिम्मत नहीं होता था। और इसके बाद से पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया, इवन कम्युनिटी और पेरेंट्स का सपोर्ट भी हमारे लिए काफ़ी बढ़ गया। सो द पॉइंट वाज कि हमने इस पॉलिसी को एग्जिस्टिंग रखा था बट ट्रांसपेरेंट नहीं किया था ईयर्स बैक, और जैसे ही हमने इसको ट्रांसपेरेंट किया, लाइक थ्रू आर ऑल द स्टेक होल्डर्स, पूरा काम हमारे लिए बहुत इजी हो गया। सो इट्स वेरी इम्पॉर्टेंट। और जब हमने सेफगार्डिंग पॉलिसी को अपने अपडेट करना शुरू किया, आई रीच्ड आउट टू मेनी ऑर्गेनाइजेशन इंक्लूडिंग स्टेट अथॉरिटीज़। तो बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन से मुझे पता चला कि बहुत सालों पहले 90s में शायद कुछ डॉक्यूमेंट रहा होगा जिसके बारे में किसी को कोई पता नहीं है। और अभी उस मैंने बोला कि ठीक है, मुझे कुछ कॉपीज़ चाहिए क्योंकि आपके ऑर्गेनाइजेशन में हमारे बच्चे आते हैं, तो अगर आप चाइल्ड प्रोटेक्शन पॉलिसी नहीं देते हैं हमें तो हाउ आर वी गोइंग टू मेक श्योर कि हम अपने सेफ गार्डिंग पॉलिसी को फुलफ़िल कर रहे हैं? वी वर कीप गेटिंग एक्सक्यूजेस कि ये गवर्नमेंट प्रोसेस है मैडम, पहले आप अप्लाई करेंगे और ये प्रोसेस में जाएगा और उसके बाद आपको मिलेगा, एंड इट्स बिन मोर देन 6-7 ईयर्स, वो प्रोसेस अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है। सो आई थिंक इस
कॉन्वर्सेशन के बाद व्हेन वी विल गो बैक आई एम गोइंग टू रीच आउट टू मेनी अदर ऑर्गेनाइजेशन हु आर वर्किंग इन दिस. आई हैव ऑलरेडी स्पोकन टू मेनी दैट हाउ वी आर गोइंग टू मेक इट मोर एक्सक्लूसिव फॉर एवरीवन. सो आई थिंक व्हेन वी थिंक अबाउट स्पोर्ट एज अ टूल फॉर फुटबॉल एज अ टूल फॉर एंजॉयमेंट वी कैन से इट्स अ लो कॉस्ट स्पोर्ट. यू नो देयर कुड बी 10 चिल्ड्रन प्लेइंग ऑन वन फुटबॉल. In our work, in our community work, Shining Stars Football Club, we recently had one 14-year-old girl play under 17 junior nationals this year. She joined during the pandemic. And if we look at it, and if we look at resource investment, the truth is if there was a challenge as well as an opportunity for girls and women to safely and, you know, in a safe way, in a healthy way, to reach excellence through sport, not only on the pitch, but off the pitch. It's a major, major, there's a lot of resource investment. We have to look at frequency of training. We have to look at safety measures, you know, and if there is something we can all look at, it's how sport is used as a tool for development, say at a community level, a socio-emotional level for a child. But then how does that progress when a girl goes from childhood to youthhood and how excellence can be obtained? So I think that's both a challenge and an opportunity area that would be awesome for all of us to think more about. Yeah. चैलेंजेस को लेकर मैं थोड़ा सा ऐड करना चाहती हूँ. रिसेंटली अभी अंडर 19 खेलो इंडिया की टीम गई थी. सो मेनली जो वैसे हम बात करते हैं कि हाँ फैमिली से चैलेंज आ रहा है, ग्राउंड के इशू हैं, बट जब बात आती है एक टूर्नामेंट की या कहीं आप एक रिस्पॉन्सिबल कोच की तरह टीम लेकर जा रहे हैं, तो रिसेंट इंसिडेंट है अभी अंडर 19 खेलो इंडिया में दिल्ली की टीम गई थी एंड ना तो उन बच्चों के पास टिकट जाने का था और ना रिटर्न आने का था. पूरी की पूरी टीम वॉशरूम के पास सिर्फ 3 टिकट बुक थे उनके. वो सारे बच्चे 11 के 11 बच्चे एक साथ वहाँ बैठ कर आए हैं. सो आई थिंक जो कोचेस हैं और जो ऑर्गेनाइजिंग कमेटी है या सिलेक्शन कमेटी मेंबर हैं, उनको इस चीज़ पे थोड़ा सा ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है कि हाँ जो गर्ल्स हैं या जो प्लेयर्स हैं उनकी सेफ्टी और ये जो भी चैलेंजेस हो रहे हैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ प्लेयर्स की नहीं है, वो हमारी भी है. सो थैंक यू. Mansi Mishra from CSR. We also run sports programs in 5 districts of Haryana and 2 districts of Delhi NCR. So since 2017, we use sports as a tool for empowerment of girls, particularly to address prenatal sexual action issue. And we have seen remarkable results in that. And as ma'ams point out, the stress and trauma, and recently we have introduced psychosocial and well-being, mental well-being care for sports player, girl players particularly. So in that direction, I just want to know how many percentage of the girl that you train under the sports are taking up sports as a profession? And what do you do exactly for that? That's a good question. Can we get a quick response? Yeah, quick, one you of can you? Give quick Any response. One of you, yeah, sure. So when we look at placements, mainly the interest area for employability has been coaching. Whether licensed or not, many of our young women have been getting into coaching placements. Otherwise, a lot of the opportunities that are there are in more operational roles where soft skills are essential, whereas coaching, there's more hard skills that are essential. But in our batch, our senior batch, where there's 25 girls, we have 3 young women who are actually in formal paid coaching roles while balancing college. So the girls who come to play football, most of them initially want to be the part of football forever, but they don't pick football as a career. Maybe in initial days, they like to be a coach,
Some of them pick it as a career by taking license, but like as we were kids, we wanted to do something else, and then we grew up, we wanted to become something else. So इस तरीके से career shift होता है बच्चों का. बट अगर स्पोर्ट्स के थ्रू जाते हैं तो कुछ टाइम के बाद हमने देखा है कि परसेंटेज में बताना मुश्किल है बिकॉज एवरी बैच इज़ डिफरेंट. हमारे इनिशियल बैच के में सारे लोग प्रोफेशनल कोचिंग में चले गए. राइट नाउ वी हैव 36 फीमेल कोचेज इन आर ओन ऑर्गेनाइजेशन वर्किंग फॉर डिफरेंट टीम्स प्रोफेशनली. अभी इस तरीके से फुल टाइम करियर किसी ने नहीं लिया है. And I think also there's such a social stigma from parents and the home, the family as an institution, around if sports is a viable employment opportunity, right? Social clout, financials, many consideration factors. So as soon as we start changing the narrative around, even from pre-university, what is studied science, arts, commerce, to degree, there's we are seeing that generational shift. I think, Mala, you can speak to even what you're studying now. But when we also see the relationship of formal education and how that connects to being employable and having employable skills, I feel like that has been a big challenge for us right now in terms of placements in the sports industry. The option for physical education is also there. Yeah. But that too, how aspirational is it? And how much do we know where physical education degree can lead, you know, beyond coaching? You're studying. So mainly, आप employment की बात कर रहे हैं, but उससे ज़्यादा important है कि जो girls इस field में आ रही हैं, like for example, license करके I'm able to lead the under 17 team. बट वहाँ पे भी आप अपॉर्चुनिटी ये सोचकर नहीं देते कि हाँ ये गर्ल है ये फीमेल है तो उस तरीके से वो लीड नहीं कर सकते जैसे कि मेल कर सकते हैं. तो आई थिंक वो इक्वलिटी बहुत इम्पॉर्टेंट है बिकॉज अगर आप उतना एफर्ट कर रहे हैं जिस चीज़ के लिए वो चीज़ आपको मिलती नहीं तो कहीं ना कहीं माइंड में ये ज़रूर आता है कि हाँ मे बी मैं राइट पाथ पे नहीं जा रही हूँ मुझे स्विच करना चाहिए. तो स्पोर्ट्स एरिया में क्या कैरियर काउंसलिंग या कैरियर कोचिंग मिलती है उनको? आई डोंट थिंक सो मैम क्योंकि बहुत ज़्यादा अभी नहीं है. बहुत ही रेयर ऑर्गेनाइजेशन है जो इस चीज़ को लेकर बात करते हैं. और स्पोर्ट्स में करियर बनाने की बात से ही पेरेंट्स को ऐसा लगता है कि स्पोर्ट्स में करियर कहाँ है. बस आप खेलोगे उसके बाद एक एज के बाद आपको स्पोर्ट्स छोड़ना ही छोड़ना है तो उसको आप कैसे कंटिन्यू कर सकते हो. तो वी मस्ट रैप अप नाउ. थैंक यू फॉर द क्वेश्चंस. थैंक यू आप सभी को for sharing your thoughts. Very interesting. जैसा कि हम देख रहे हैं ये चर्चा हो सकती है. We can continue this conversation for another hour and it's not enough. So there's a lot of interest. At some point we'll have some tea. So please talk to them further and please ask more questions because they have a lot to say also. So I think it's hard to wrap up when there's so much to talk about, but I think one thing is clear that sport, and they've talked about football, can have an enormous impact on girls and young women. It can also have an impact on the allied stakeholders, the parents, the brothers, the boys who study with the girls. And I think, you know, it needs to be done on a long-term basis. Like Shavana said, it doesn't happen in a year or two. It takes some time. माला को भी कितने साल हो गए सीक्वेंस के साथ? 15 years हो गए. तो थोड़ा time लगता है. And I think also though sport is a lower cost, there's a lot of energy and resources that goes at the back end to do what they are doing. Because you know it's not that simple, it's not that easy. और जो सबने बोला कि स्पोर्ट को कैसे लिंक करना है एक लार्जर गोल के साथ, यस ऑल गर्ल्स एट सम पॉइंट वांट टू प्ले प्रोफेशनली एंड वी शुड लुक एट दैट, बट आल्सो व्हाट इज़ द बैकअप ऑप्शन. तो जैसे कि आपने बोला कोचिंग कर रही हैं लड़कियां, ऑपरेशंस में जुड़ी हैं, एंड आई थिंक वन थिंग इज़ देयर व्हाट आई हैव सीन टुडे, स्पोर्ट्स इंस्पायर्स. आप लोग इतने एंगेज हैं क्योंकि कहीं ना कहीं स्पोर्ट्स is inspiring to you. It is a very new
concept, especially in the development sector, so as to say. So I think we need to have more conversations around what we all are doing. Like Laura said, कैसे एक साथ काम कर सकते हैं, you know, that is very important. Laura and I have been working on trying to measure the change, and everyone else has. So how, why don't we come together? And I think let's not leave it on Sequin just to call us every year or 2 years to have this conversation. I think let's all of us find spaces. ज़रूरी नहीं है कि 100 लोग आएँ, ऑनलाइन हो सकता है, 50 लोग आएँ, 30 लोग आएँ, जहाँ पे मौका मिले थोड़ा इस पे बात करें. तो there is a lot of value to that, Laura. नमस्कार जी एवरीवन. मैं बताना चाहता हूँ कि लड़कियों के लिए हमारे ग्राउंड में पर डे 300 लड़कियाँ प्रैक्टिस करती हैं ओनली फुटबॉल. और ये 30 प्लस लड़कियाँ फुटबॉल खेल के आज गवर्नमेंट जॉब में हैं. गवर्नमेंट जॉब हरियाणा स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट, रेलवे और SSB, जगह जगह 30 प्लस लड़कियां. तो मैं मानता हूं कि स्पोर्ट्स में कितने मौके हैं, कितनी अब हर तरीके से हमारे बच्चे दिमाग से भी शरीर से भी इतने ज़्यादा मेहनती हैं कि आप उनको कहीं भी छोड़ोगे. मैं हमसे हमारा एक छोटा सा गांव है जिसकी आबादी 5,000 है, तो वहां ज़्यादा खेती करते हैं. खेतों में जब काम करते हैं तो जैसे मैं हूँ, मेरी सिस्टर है, वो मुझसे भी ज़्यादा काम करती है. क्यों? क्योंकि वो स्पोर्ट्समैन है. मैं स्पोर्ट्समैन नहीं था, लेकिन हमारी बहनों ने हमें सिखा दिया कि मेहनत कैसे करनी है. और कुछ और भी थोड़े प्रश्न थे तो मैं बहनों को देख रहा था, बहुत अच्छे से जवाब दे रही थी कि हमारे पास जेंट्स कोच भी हैं. हमने अपनी बेटियों को इतना सक्सेस बना दिया है कि जेंट्स कोच अगर आपको टच करेगा तो वो आपको देखना है किस तरह टच कर रहा है. वो आपको बताना है अपनी कोच को, अपनी माता को, अपने पिता को. तो हमें अपने बेटियों को दिमागी तौर से, शारीरिक तौर से, हर जगह से ऐसे बना देना है, ऐसे सक्सेस बना देना है कि आप उनकी तरफ किस नज़र से देखेंगे, कैसे देखेंगे, वो खुद ब खुद बता देंगी और उसको जवाब दे देंगी. और सबसे बड़ी बात, हमारी बहनें ट्रैवलिंग करती हैं, जैसे खेलने के लिए बाहर जाती हैं. तो हम अपने गांव की बता रहा हूं मैं कि ये सिखाते हैं कि आप कितनी जा रही हैं. एक टीम में 18 बेटियाँ हैं. तो मैं थोड़ा पीछे जाता हूँ. एक बार हरियाणा की टीम में जो नेशनल गेम में गई थी माला दीदी, उसमें 13 बेटियां अपने गांव अलखपुरा से थी. तो तकरीबन हर एज ग्रुप में जा रही हैं. सीनियर इंडिया टीम में भी 2 बहनें हैं. सीनियर इंडिया टीम में अंडर 19 के भी बात थी, उसमें भी 2 बेटियां हैं. तो जैसे बेटियां ट्रेवलिंग करती हैं तो उनको एक ही बात सिखाई जाती है सुरक्षा के तौर पे कि आप कितनी जा रही हैं, 18. अगर आपको कोई गलत बोलता है, गलत देखता है, तो आप 18 हैं. एक साथ उसके ऊपर शेरनियों की तरह टूट पड़िए, किसी की हिम्मत नहीं होगी कि आपकी तरफ नज़र उठा के भी देख लेगा. थैंक यू सर, थैंक यू सो मच. थैंक यू मैम. बहुत काफ़ी प्रेरणा मिली है आपकी बातें सुन के, आई थिंक सभी को कमरे में यहाँ पे. थैंक यू. आई लाइक टू थैंक ऑल ऑफ यू फॉर बींग ऑन दिस पैनल हियर टूडे. थैंक यू सो मच. एंड आई थिंक बहुत से लोग आके आपसे बातें करने वाले हैं, बिकॉज बहुत से लोग मुझसे पूछ रहे हैं थ्रू द डे कि फुटबॉल वाला पैनल कब होएगा, कब होएगा. तो बहुत से लोग, आई थिंक लॉट्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस आल्सो हु कम हियर, दे वांट टू नो, यू नो, व्हाट इज़ द प्रोस्पेक्ट की स्पोर्ट्स फॉर डेवलपमेंट, कैसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे हम अपने प्रोग्राम्स में ला सकते हैं. सो लॉट्स ऑफ कॉन्वर्सेशंस. प्लीज़ आप लोग एक दूसरे से बात करिए ओवर टी. एंड थैंक यू सो मच. कैन वी हैव अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर देम. प्लीज़ थोड़ा ज़ोर से तालियाँ बजाइए.